नमस्कार दोस्तों, आज के मुख्य समाचार। शामगढ़ तहसील के गांव सगोरिया में सगोरिया के आसपास गांव खाईखेड़ा, सुवासरा, चंदवासा, हतुनिया, गरोट आसपास के सभी गांव में बारिश हो चुकी थी, लेकिन गांव सगोरिया में बारिश बहुत दिनों बाद आज रिमझिम बारिश हुई। लगता है किसान बंधु का इंतज़ार ख़त्म हुआ। काफ़ी लंबे समय से किसान इंतज़ार कर रहे थे बारिश का। लगता है कल फसल बोने की तैयारी करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।